कई बरस पहले की बात है। शेरगढ़ के पास बसे एक गांव का मुखिया था, गज्जू चौधरी। खेत खलिहान, पशुधन और इज्जत, सब कुछ भरपूर था उसके पास। गांव वाले उसकी बात को हुक्म मानते थे। गज्जू चौधरी की एक ही बेटी थी, सिम्मी। चेहरे पर मुस्कान ऐसी कि जैसे सावन की पहली फुहार, और नाच में तो उसका कोई सानी नहीं। तीज त्योहार में जब सिम्मी थिरकती तो पूरा गांव देखता रह जाता। कई छोरे उससे ब्याह रचाना चाहते थे, पर सिम्मी ने मन से चुना था बलवीर को। दोनों की मुलाकात भी नाच के ही मुकाबले में हुई थी। ढोल की थाप पर दिल मिले और फिर जीवन का साथ तय हो गया। गांव की रीत थी कि बेटी ही घर की वारिस होती। शादी के बाद बलवीर सिम्मी के मायके में ही रहने आ गया। समय बीतता गया। गज्जू चौधरी और उसकी घरवाली बूढ़े हो चले थे। एक दिन उन्होंने सिम्मी को बुलाया और कहा, बेटी, अब यह घर बार, खेत खलिहान सब तेरा है। सिम्मी की मां ने जाते जाते एक संदूक खोला। उसमें से रंग बिरंगे कपड़े निकाले। आखिर में उसने एक नीले हरे रंग की चमकदार फुलकारी निकाली, जिसमें रेशम और जरी की कढ़ाई थी। बिटिया, मां बोली, इसे यूं ही मत ओढ़ना। यह देवी का दिया हुआ चमत्कारी दुपट्टा है। मंत्र बोलकर ही इसे छूना, नहीं तो अनर्थ हो जाएगा। सिम्मी ने मंत्र याद कर लिया, और जब दुपट्टा ओढ़ा तो उसकी मुस्कान और भी दमक उठी। कुछ समय बाद माता पिता दोनों चल बसे। सिम्मी उदास रहने लगी। बलवीर हर पल उसके साथ रहता, मेलों में ले जाता, हंसाने की कोशिश करता। सावन आया। आसमान से पानी ऐसे बरसा जैसे बादल टूट पड़े हों। कई दिन बाद जब धूप निकली, सिम्मी ने कपड़े छत पर सुखाने डाले। उसी में वह चमत्कारी फुलकारी भी डाल दी। आज नदी से मछली ले आऊं, सोचकर वह टोकरी लेकर निकल गई। जाते जाते बस इतना बोली, बलवीर, फुलकारी चाहे कितनी भी भीग जाए, उसे हाथ मत लगाना। पर वह यह बताना भूल गई कि फुलकारी जादू की है। नदी पर सिम्मी अभी मछली पकड़ ही रही थी कि अचानक आसमान काला पड़ गया। बिजली कड़की, बादल गरजे, और फिर से बारिश शुरू हो गई। घर पर बलवीर ने देखा, कपड़े भीग रहे हैं। उसने सिम्मी को पुकारा, पर बारिश के शोर में आवाज कहाँ पहुंचे। फुलकारी को देख बलवीर के मन में आया, इतनी प्यारी चीज खराब हो जाएगी। जैसे ही उसने हाथ लगाया, फुलकारी उसके बदन से चिपक गई। धीरे धीरे उसका शरीर बदलने लगा। पंख निकल आए, नीले, हरे, चमकदार। उसी वक्त सिम्मी दौड़ती हुई आई। पति को पक्षी बनते देख वह घबरा गई। दुख में वह मंत्र भूल गई और फुलकारी खींचने लगी। उसे छूते ही उसका शरीर भी बदलने लगा। पर फुलकारी का सारा जादू बलवीर के पंखों में जा चुका था। बलवीर बन गया मोर, और सिम्मी बनी कम पंखों वाली मोरनी। आज भी जब सावन की घटाएं छाती हैं, जब रिमझिम बारिश होती है, तो मोर नाचते हैं और मोरनी को मुस्कान भरी पुकार देते हैं।